हेलो गाइज एंड वेलकम बैक टू द चैनल। तो आज है हमारा ट्रकिंग का डे 12 और आज हम स्टार्ट करेंगे इस मर्सिडीज़ के ट्रक से। तो देखते हैं हमारे पास। ओके आ गए हम तो। नाइट का यहाँ पे सीन है और ठीक है, एक मशीन है जो हमें लेके जाना है इसको। तो हम अपना ट्रक स्टार्ट करते हैं और इसको लेके चलते हैं इसके डेस्टिनेशन की तरफ। ट्रक तो मर्सिडीज का है तो मुझे लगता है इसकी हैंडलिंग भी अच्छी होगी और ये आगे पता चलेगा, देखते हैं। अच्छा है, हैंडलिंग में तो अच्छा है ये। आ, आ, ठीक है, थोड़ा सा चलता ही है। गलत रास्ता। ठीक है। शायद पीछे से किसी ने ठोक दिया, ठीक है।
हम्म, कुछ ज़्यादा स्पीड में थे हम। देखते हैं अभी कितना डैमेज हुआ है। अच्छा, आगे 4%, पीछे 8%। ठीक है, कार्गो भी हमारा 1% डैमेज हुआ है। ठीक है। क्या हम इसको ओवरटेक कर लें? शायद अभी नहीं। ये देखते हैं। ओहो, चल भाई जगह दे दी। ठीक है। हमने गलत रास्ते पे ओवरटेक कर लिया। यहाँ पे ओवरटेक अलाउड नहीं है, सिंगल लेन दिख रही है आगे। ठीक है।
ओ ओ ठीक है, मुझे लगा हमें राइट जाना है तो मैंने उस साइड ले लिया था ट्रक, बट ऐसा नहीं था। ठीक है, डैमेज तो नहीं हुआ है इससे ज़्यादा, उतना ही है। क्या हुआ? ओके, यही सही, हमें जाना है अंदर, बात देख लेते हैं। ठीक है, तो इस तरह से हम आ गए अपने डेस्टिनेशन पे, और यहाँ पे इसको कर देते पार्क। ओके, तो इस टाइम हमें तो गुड वर्क ही मिला है, क्योंकि हमने इतने बार 8% डैमेज भी किया है और कुछ ट्रक को भी ठोक दिया फालतू में। तो ठीक है, कोई ना, होता रहता है। अभी के लिए इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।